देख सकते हैं दोस्तों, ये अंधेरा है। अंधेरे में कैसे कैसे यहाँ पर बहुत बड़ा भूत है। आपको भूत दिखाने चलता हूँ। देख सकते हैं ये अंधेरे है, अंधेरा। देखिए देखिए, ये पेड़ के बीचों में भूत रहता है। आप लोगों को अभी आवाज़ सुनाता हूँ। ये भूत यहाँ पर होते हैं, खतरनाक। ये अंधेरे में घूम रहे हैं। अंधेरा कितना ज़बरदस्त अंधेरा है। ये देखिए देखिए, ये पेड़, इस पेड़ पे कहीं आपको दिख जाए तो हमें बताना। हम चल रहे हैं तुमको रास्ते पे लेके। ये अंधेरा है, हमारे इधर अंधेरा कितना भारी है। ये पेड़ ठीक है, पेड़। और ये रास्ता है, ये अंदर जंगल की तरफ जाता है। अंदर जंगल की तरफ जाना बहुत ख़तरनाक होता है। यहाँ पर आप लोगों को क्या बताऊँ, आगे मैं जा नहीं सकता। आगे बहुत ख़तरनाक है। तो आप लोगों को वो देखिए, हमारे इधर रात में ट्रैक्टर चल रहा है। और ये आप देखिए कितना ख़तरनाक लग रहा है। लोगों को आसान लगता होगा, लेकिन हमें आसान तो नहीं लगता। आप देख सकते हैं कितना खतरनाक। ठीक है, हम ये सब झेल नहीं पाएंगे। और आप लोगों को चलिए आगे की तरफ लेके चलते हैं, जिधर गांव है। यह हमारे इधर गांव का रास्ता है। मैं रात को आ रहा था। रात में यहाँ पर कुछ अजीब चीज़ें मुझे पता लगी, सुनाई दी। तो मैं उधर नहीं गया, उधर से वापस आ गया। ये रात का अंधेरे का रास्ता है। तो आप लोग हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। अभी यहाँ पर तुमको रात वाला हर चीज़ दिखाऊंगा आते जाते। वो देखिए इतना दूर है, यहाँ पर लोग रहते हैं। बड़ा ख़तरनाक इलाका है, बहुत ज़्यादा ख़तरनाक। अभी इधर कुछ गांव आ गया है, घर आ गया है। देख सकते हैं यहाँ पर रात की सीज़न में ऐसा है, यहाँ पर बहुत कुछ आते रहते हैं। तो सभी को इधर बाहर कोई निकलता नहीं, आता नहीं। अब जितने लोग हैं हमारे चैनल को देख रहे हैं, बाप रे बाप खतरनाक। ये गाँव है। बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है बाबा। ये नल है।
सुबह के 4 बज गए हैं, हम लोग उठ गए हैं। जैसे हिंदी में